welcome to another episode of Tell Me Something. Today, I have someone that I absolutely love. I am not just his fan, I'm a super fan. Because I haven't seen his videos, rate hain. Yes, and I think the whole country rate hain. He is the boldest guy on the internet. I mean, aaj se 10 saal pehle, he had the courage to go viral by farting. By farting, I kid you not. And aaj bhi, inki himmat hoti hai, kabhi bhi utke pooch lete hain. Aur, roti kha baithe ho. I know you guessed him, but ek baat batao, inhe kis naam se bulaya jaye? Should I call him Aadu? Should I call him Rachna Aunty? Should I call him Chutki? Should I call him Shopkeeper? Yes, you've got it, ladies and gentlemen. Put your hands together for the one and only Gaurav Gera. पता भी है आपको अंदाजा है about the amount of love people have for you. I get a lot of love. You do? मिलता है. On Instagram DMs. See, lot of people ना वो DM में बहुत कुछ लिखते हैं, वो comments में public नहीं लिखते. हाँ, that is. वो बड़ा गुस्सा आता है जब ये. बहुत one-on-one type की बातें होती है. जैसे मुझे किसी ने लिखा था, काफी पहले की बात है. हाँ. कि thanks to your videos, my mom smiled. आज dad की बरसी है, कुछ 3 साल हो गए हैं. And she smiled because of you. God bless. तो इस तरह के बहुत सारे मैसेजेस आते हैं जो बहुत प्यारे से होते हैं. Why do you think these characters connect the way they do to everyone? छुटकी शॉपकीपर से थोड़ा सा पहले मैं सुयश और छुटकी बनाता था. Correct. सुयश. Yeah baby. तो ऐसे दोनों boyfriend girlfriend बनाता था. फिर मुझे लगा दोनों ही English बोलते हैं, दोनों में कोई difference नहीं है, मतलब दोनों ही पढ़े लिखे हैं, कुछ contrast नहीं आ रहा. कॉन्ट्रास्ट दिखाने के लिए मैं शॉपकीपर को लाया था और शॉपकीपर 15 दिन में इट ब्लू अप. या इट ब्लू अप. शायद होता ही है, एक बॉय गर्ल डिफरेंस मिला मुझे. हाँ. जो लड़का लड़की का और एक वो स्टेटस का भी पड़ा, बैकग्राउंड का, दोनों पढ़ा लिखा कम पढ़ा लिखा. सो इट अपील टू बोथ. इट अपील टू बोथ. एंड आई थिंक द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, द थिंग दैट स्टेज एंड द ओनली थिंग दैट कैरीज फॉरवर्ड इज स्टोरी टेलिंग, व्हिच आई फील वाज is beautiful in all of these videos. Wow, thank you. छुटकी की 10 साल की journey, did you think it'll she will blow up like this and become so big? No, not really. इतना great response नहीं आता था, because लोगों के पास internet होता ही नहीं था. Right. Smartphones थे ही नहीं, कि अब तो phone पे हर किसी के पास internet है. But then who were you creating for? कोई तो देखता होगा. तो views भी कुछ 3,000-4,000 ऐसे ही आते थे, but मैं अपने लिए बनाता था videos. I spent a lot of time. जब मैं redesign कर रहा था अपने videos, मैंने कुछ 3 महीने पढ़ा कि इंस्टाग्राम को फेसबुक ने खरीद लिया है, तो फेसबुक पे मैं ऑलरेडी स्ट्रांग हूँ, सो इंस्टाग्राम मेक्स मोर सेंस. किस टाइप का मुझे कंटेंट बनाना है, मुझे लगा लड़कों के लिए ऑलरेडी चीजें हो गई थी 2015 में. हाँ. वो ऐसी बातें नहीं होती, आ जा इधर बैठ जा, लड़कों के लिए तो बहुत कुछ, लड़कियों का कहाँ है. तो आई थॉट मैं छुटकी को ऐसी लड़की बनाऊंगा हु विल से दोस थिंग्स जो लड़कियां आपस में बात कर लेती हैं बट शायद ओपनली ना करें. तो छुटकी वुड एंजॉय शॉपकीपर. आई एम जी लॉन्ग है. हाई है. कितना चाहिए? 10-12. 3-4 हो जाएगा. नहीं चाहिए आप ही रखिए. सो शुरू में मैं थोड़े से नॉटी स्टफ बनाता था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ अंकिता, वीडियोस वायरल हो गए. हाँ. और लोगों के बच्चे बना रहे हैं, तो फिर मैं हट गया बिकॉज ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ यू डोंट नो हुज वॉचिंग. आई वुडंट वांट किड्स टू स्पीक लाइक दैट. अनदर थिंग दैट यू मेंशनड इज दैट in life, it's not been an easy life. Matlab, ek toh, there's a certain amount of risk involved. You were Gaurav Gera, who was in Jassi Jassi Koi Nahi. You are a known face. And for someone like you to become a girl and to start creating this obnoxious character, which did... Kabhi doston ne kuch nahi kaha ki, yaar, ye kya kar raha hai tu? Kaisa kaam hai? Yes, there were people who thought, ki, what shit is it? Has he lost it? Is it lack of work? But I was like, I want to create. Tenu ki. I think that is the thing for all content creators also. Yeah, yeah. Like, itna kya dusron ke baare mein sochna, wo mere baare mein kya sochega? That is all bullshit. Which of all the characters is your favorite character and why? I like all of them. Haan. मुझे आडू जो बच्चा है उसकी innocence बहुत अच्छी लगती है. आडू मुझे वो करवा देता है which I would not normally be able to do. And Rachna aunty is so loved. रचना आंटी की विग है और जो शॉपकीपर की एब्सोल्युटली रिडिकुलस ब्लॉन्ड विग, हाउ डिड दैट कम टू यू?
characterization भी वो wigs कहाँ से मिली आपको? एक show करता था जिसमें I would play multiple characters, Great Indian Comedy Show. Oh yes, the legendary Great Indian Comedy Show. Vinay Pathak, everyone was there. Vinay Pathak, Ranveer Shori, Kikku, Purbi. तो उनमें ना दादा जो हमारे दादा हैं अरुण गिरे. Makeup दादा. तो he had a lot of wigs. तो मैंने उनको बोला दादा मेरे को wigs दे दो, मैं कुछ बनाना चाहता हूँ घर पे. तो उन्होंने मुझे सबसे रद्दी जो एक्स्ट्रा विग्स होती है वो पकड़ा दी. कहते 30 विग्स ही गेव मी 30. तो शॉपकीपर की तो सबसे रद्दी विग थी. तो मैं खरीदने तक नहीं गया रबर बैंड. तो जो एक लाल था एक ब्लू था, एक तरफ लाल लगाया एक तरफ ब्लू लगाया, और उससे चुटकी की आइडेंटिटी बन गई. Yes. So 2010 में जो विग कभी नहीं यूज हुई वो 2015 में मैंने एज शॉपकीपर यूज की. आई हियर आपकी पॉपुलैरिटी इज नॉट जस्ट इंडिया लिमिटेड, न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पे फिरंग्स वो कोटिंग. उसमें मैं हैरान हो गया था. हाँ. तो चुटकी शॉपकीपर नया नया वायरल हुआ था. Okay. तो एक फिल्म मेकर की वाइफ है, सो शी सेड गेरा यू वोंट बिलीव व्हाट हैपेंड, आई एम न्यूयॉर्क एयरपोर्ट और यहाँ पे एक बंदे ने बोला शॉपकीपर, दूसरे ने बोला हाँ नहीं. I said, ठीक है इंडियन होंगे. She said, no. Okay. One is a black guy, one is a white guy. I said, this is possible, कैसे हो सकता है? फिर किसी ने बोला कि थाईलैंड में दुकानदारों को मतलब जो विजिटर्स जा रहे होते हैं उनको दुकान में ऐसे बुला रहे हैं शॉपकीपर कमे आने में. I don't know, सच बोल रहे हैं या मेरा दिल बहलाने के लिए बोल रहे हैं? इतना कोई नहीं बनाएगा. मैं आपको एक इंसिडेंट बताती हूँ. आई वॉज शूटिंग अ फिल्म कॉल सरबजीत वेयर देयर वाज ऐश्वर्या राय बच्चन और हम बहुत ही एक इंटेंस शॉट के पहले यू नो पंजाब में शूट करने जा रहे हैं एंड शी क्रिएट्स अ मोमेंट राइट देयर सडनली शी सेज शॉपकीपर या ऐश्वर्या राय बच्चन एंड आपका कौन सा वीडियो ऐसा वैसा भी नहीं. इमेजिन दीज वर्ड्स नाउ कमिंग आउट ऑफ ऐश्वर्या राय बच्चन. She says shopkeeper, we are all shocked. Like, एक तो इनको पता है. Then she only says, हाँ जी बहन जी. No. Wait, inner wear है, है. Inner garment है, है. Underwear है. क्या चाहिए? अरे चड्डी चाहिए. Now imagine Ashwarya saying चड्डी चाहिए. I said, oh my god. Same thing happened with Kajol. Okay. तो उसकी मूवी के लिए कहा था कि वी वांट टू बी इन द वीडियोस, लेट्स सी व्हाट वी कैन क्रिएट. तो शाहरुख के ऑफिस से फोन आया. अच्छा ठीक है. तो मुझे शाहरुख आई विल पॉज एट शाहरुख. यू आपने बहुत एडवांटेज लिया शाहरुख का है ना. मैं तो हग वग कराया, चुटकी बना हुआ था. कितनी बार? अरे बार-बार शाहरुख और लड़की की गेटअप लाइक अरे वैसे तो मौका नहीं मिलेगा. तो चुटकी ने बहुत हग किया शाहरुख को. ओके सो दैट हैपेंड. पर मुझे जब कॉल आया था मुझे लगा कुछ चीजें ना मार्केटिंग वाले कराते हैं. हाँ. जो एक्टर्स को शायद ना पता हो कि भाई कौन है क्या है. सो मेरे मन में वो था कि शायद कर लेंगे बिकॉज कुछ चीज़ें प्रमोशन के लिए करनी पड़ती हैं. बट शाहरुख गेव मी अ लॉट ऑफ लव. ही सेड मेरे बच्चों ने मुझे वीडियोस दिखाए शॉपकीपर आई एंड ही सेड वी केप्ट वॉचिंग इट फॉर 2 hours क्योंकि मैंने वीडियो भी बहुत सारे बना दिए थे. मैं दिन के 4 बनाता था उस टाइम. करेक्ट. फिर काजोल ना सेट पे मेरे सामने से ऐसे चली गई. लाइक डेफिनेटली शी डजंट नो अबाउट द वीडियोस. प्रेशर में शायद कर ले. तो फिर उन्होंने बोला शी हैड टू रश, घर में कुछ था. तो आप ऐसे करना कि कम टू द ऑफिस, रेड चिलीज ऑफिस. ओके. तो आई वेंट टू द ऑफिस और वहां पे मैं बैठा हूँ. अचानक से काजोल दूर से बोलती है शॉपकीपर. ओह शी नोज. सो एक्साइटमेंट इन कॉफी वॉफी हाथ पे गिर गई एंड ऑल दैट. बट इट वाज ग्रेट एज इन इट. मतलब जैसे दिल में होता है ना किसी को आप जानते हो वो आपको जानते हैं कि नहीं. सो एंड वो भी पीपल लाइक Yeah, they're you the know, stars. Superstars. You've been watching them for such a long time. Yes. So, it was beautiful. Amazing. Now, let's come to, ye toh humne bahut, you know, we are talking about the part where things blew up and good things happened. But there is a reason why a person wants to create a space of their own. What is your story there? See, my story, TV karke mujhe ye samajh aa gaya tha ki mujhe daily soap mera temperament nahi hai. Haan. It's not that I say ki kya bakwas hai, mera wo thought nahi hai. Just what was the scene at that point in Diddy Soaps? I hate that. Us time wo shuru ho gaya tha. It was everywhere. And that was one of the reasons mujhe laga ki dude, main ye nahi kar sakta. Maine wo pehle Jassi Jassi Koi Nahi mein dekha. Smooth normal show shuru hua tha, but achanak wo trend aaya fish fish ka. Fish fish ka. To Nandu was a character who would express like that. Usse maine dekha ye to kuch speed up kar diya. Nandu ka aisa ho gaya. I was like, what? मतलब कैरेक्टर डिजाइन तो फिर छोड़ ही दो मेरा. तो उस टाइम से मेरा हो गया मुझे सोप नहीं करना. तो जस्सी के बाद मुझे 7 साल लगे टू से यस टू अनदर सोप. करेक्ट. उसके बाद अब 8 साल हो गए आई हैव नॉट डन अ सोप
एंड देन स्टैंड अप. लॉट ऑफ पीपल अज्यूम कि मैं कॉमेडी करता हूँ तो मैं स्टैंड अप करूंगा, बट स्टैंड अप इज नॉट माई पर्सनैलिटी. और फिल्म से मेरे पास कोई ग्रेट रोल ही नहीं आ रहे थे, कोई मुझे ऑफर नहीं करता कुछ अच्छा सा रोल, तो मैं क्या करूँ. Wait, there is a film poster here. क्यों हो गया ना? है ना? This was one of the films you acted in. This is my first film. इसकी स्टोरी ये है कि मैं उस टाइम तो सोप्स ही करता था 2003 में, जस्सी तब नहीं आया 2002. Okay. और मैं सोप्स ढूंढता था कि कोई काम मिले ये वो. तो एक सीरियल मुझे मिल गया था जिसमें तीन लड़कों की कहानी थी. I was one of the three guys. तो मैं शूट के लिए निकला था बैग वैग टांग के एंड यू नो हैप्पी एक्साइटेड. उन्होंने मुझे कहा रुक जाओ दीवारें पेंट हो रही हैं सेट की, अभी थोड़ी देर में बताते हैं, थोड़ा होल्ड करो. तो उसमें थोड़ा सा वक्त था तो आई थॉट चलो पिक्चर का ऑडिशन दे आता हूँ. तो मैं इसका ऑडिशन देने गया था. ओके. क्यों हो गया ना के लिए. तो ये हुआ बाद में मुझे पता चला कि वो सीरियल में दे हैव रिप्लेस्ड मी. ओके, आई हैड अ लिटिल पर्सनल स्टोरी टू दिस. ट्वाइस, वंस आई वाज इन अ ट्रेन, आई एम फाइनलाइज्ड फॉर अ लीडिंग रोल. मैं बेलापुर से आई एम कमिंग टू अंधेरी, पर डाला पे वो फोन आ गया मेकअप आर्टिस्ट नहीं आया. सो व्हाइल आई वाज शूटिंग दे वर ऑडिशनिंग फॉर अनदर पर्सन, यू नो, राइट ऑन दैट सेट. Damn. And nobody has the courtesy. You've made friends. Everybody is your friend. I don't give too many auditions. But I went to this Aramnagar for auditions. किसी ने बोला था बहुत urgent है. तो मैं मड में ही shoot कर रहा था. ये on the way था. I said चलो मैं आता हूँ. मैं उधर गया. एक one of the studios पे लिखा हुआ O actor का लाना. मैं offend हो गया. मेरे लिए नहीं लिखा था. But actor के लिए लिखा हुआ. So ये सब चीज़ें जब offend करती हैं ना तो मुझे लगता है अपने king रहो. पैसे आ जाते हैं. You do what you do and you rock in what you do. अब उतनी जरूरत नहीं है टू अचीव दिस. यू कैन बी इन योर ओन सिटी, बिकम अ रॉक स्टार, पीपल विल कम टू यू, यू डोंट नीड टू गो दर दर. द वे आई सी योर लाइफ, मतलब अभी का जो जमाना है ना, आई नो यू ऑल्सो मेक रील्स एंड एवरीथिंग, बट द डिफरेंस बिटवीन योर कॉन्टेंट एंड अदर कॉन्टेंट इज कि ऐसा दिखता है कि दिस मैन इज क्रिएटिंग फ्रॉम अ स्पेस ऑफ रिलैक्सेशन, मतलब अपने हिसाब से अपने लोगों के साथ. It is space of comfort, if I can put it. Rajeshwari ji ho gaye, Rohit ho gaye, hai na? And whereas we are told you have to be seen out there, you should be doing this, you should be doing that. What is your advice to this generation? See, it won't be advice, but I will say how I am. मैं जब videos की भी शुरुआत की थी 2015 में, I realized people are focusing on big laughter, big things, you know, bada topic, bada location, bada shoot. I thought even small is beautiful. Chota is also beautiful. Par wo usko log focus nahi kare. Bada laughter chahiye. Kyun? Choti cheeze bhi to bring a beautiful smile on your face. So I did everything chota, chota, chota. Setup chota. To main bade pe focus nahi karta. Bade pe sab lagi hui hai duniya. I focus on the small. I focus on a fart. Baaki sab mujhe fart bhi funny lagte hain. I'm sure mere jaise aur bhi hote honge. There is one last video that I want to talk about. I don't know what you can talk about it. The one where you are screwing Rohit's ass. I'm not Balav. That is revealed in the end. Okay. Yeah, yeah, yeah. But you have to. What the fuck? What is that idea? You know how many views it has on Facebook? Uski making ke kitne views hai yaar? No, but on Facebook the views are 125 million. What the fuck? 125 million views are on Facebook. Facebook. Haan. And उस पे कॉमेंट्स हैं फ्रॉम नाइजीरिया टू अफ्रीका टू अरब लेबनान एवरीवेयर, मतलब पूरी दुनिया ने वीडियो देखा है बिकॉज वो विजुअल आपको चौंका देता है. I swear. छुटकी बैठी हुई है और रोहित की पीठ मैंने ऐसे कराई है, मतलब उधर कैमरे में देखी ना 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 गोल कर प्रेशर कम कर, सो इट लुक्स लाइक अ बम. Correct, it's actually the neck. उसका सर नीचे और चुटकी वहां से के ओफो अभी मसाज करती हूँ इतना दर्द हो गया. और मैं बात भी उससे ना ऐसे कर रहा हूँ कि मुंह उधर हो. मुंह इज राइट हियर बट रुक जा रुक अभी प्रेशर पॉइंट दबाती हूँ. टेक्स आउट अ पेन एंड आई से इट्स स्क्रूइंग हिज एस. फिर वो पलटता है ठीक है हाँ दीदी ठीक है. ये व्हाट वाज द यूरेका मोमेंट व्हेन यू गॉट दिस आईडिया? कहाँ थे आप, क्या कर रहे थे? You have to tell. No, nahi, aisa maine kuch dekha tha. I will not take credit. Ye, okay. This is something I saw. Two guys had done. But I thought visually isko, usne elaborate nahi kiya tha. Usme dialogues values nahi thi. It was just a visual. Okay. Jaise iska hota hai, iska bhi close-up banate hai. So people do. Oh my God. Silly stuff. So. Aap badi detailed research karte ho. Silly stuff is what I love. Okay, it's a brilliant video. Again, there is storytelling, there is fun. It's gimmicky, but I think. अरे उसपे गालियाँ पड़ी हैं. तुम लोगों की वजह से इंटरनेट बदनाम है. ये क्या बकवास है? Because कई लोग तो
10 सेकंड का देख के ऑफेंड हो गए, पूरा तो देखा नहीं तुमने। हाँ, कि एंड में क्या बट पैंडेमिक में लोग उस वीडियो की वजह से हंसे हैं, यू नो दैट पूरा देखा है। तुम व्यूज के लिए गिर चुके हो, ऐसे भी कमेंट्स जिसको पूरा नहीं देखा ना, लास्ट के 5 सेकंड छोड़ दिए, उनके लिए मैं गिरा हुआ हूँ। इज देयर एनीथिंग लाइक दैट द गौरव गैरा स्टिल विशेस कि अब ये और हो जाए कि हैव यू अचीव्ड एवरीथिंग दैट यू कुड? नो नो, आई वांट टू डू मच मोर। अभी तो ऐसे लगता है कि अभी बेबी स्टेज है। रियली? आई सी ऑल द कैरेक्टर्स एज कार्टून्स इन माय हेड। मुझे एनिमेशन नहीं आता तो शायद मैं एनिमेशन कर रहा होता। फॉर मी एडिटिंग इज मोस्ट सैटिस्फाइंग आउट ऑफ ऑल द जॉब्स। एक्टिंग, राइटिंग, एडिटिंग इज व्हाट आई लव। मुझे लगता है एडिटिंग में ना आप चीज का मतलब बदल देते हो। अ हैप्पी थिंग कैन बी टर्न्ड इनटू अ सैड थिंग, सो एडिटिंग इज अ लॉट ऑफ पावर इज व्हाट आई फील। उसमें भी मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, बट अगर मुझे एनिमेशन आती तो मैं कार्टून बनाता। बिल्ली, आड़ू, दादी, कुमारी कुसुम, बारिश, आई वॉन्ट ऑल ऑफ देम टू बी आइकॉनिक। आई वुड लाइक इट टू बी एनिमेटेड सीरीज, इसके कॉमिक बुक्स छपे, इसके बच्चों के प्रोडक्ट्स बने, टॉयज बने, एंड बड़े बड़े आड़ू घूम रहे हों मॉल्स में, बच्चे उसके साथ खेले, वो बॉडी सूट पहन के होता है तो आई सी इट लाइक दैट। आई एम श्योर दिस विल हैपन, आई डोंट हैव एनी डाउट अबाउट इट गिवन द पॉपुलैरिटी ऑफ योर कैरेक्टर्स। एंड व्हेन इट डज, यू हैव लेफ्ट अ वेल्थ फॉर जनरेशंस टू कम। मुझे ये लगता है कि अंकिता मैं तो जल्दी से बुढ़ा हो जाऊंगा। आई एम ऑलरेडी not that young anymore, but the characters will live on. Yes. So maybe 70 years, maybe 100 years. As long as there is internet and the world doesn't come to an end, they will. कोशिश है, उम्मीद है. When you were really small, you, आपके कुछ दांत, आपके नाखून and your hair, you've kept संभाल के because मैं कितना अजीब सा लगूंगा ये बात अगर बाहर आ गई तो आ जाएगी ना हमारा show tell me something में something तो नहीं होना चाहिए तो मैं छोटा था तो दूध के दांत होते हैं। हाँ। वो मेरे पास 7-8 है। हाँ। सारे तो नहीं है, वो मैंने इकट्ठे किए। You still have them? I still have them. मैं अभी गुड़गांव में था तो मैं देख के आया, सब सेफ पड़े हैं, उसमें से क्रैक हो गए बस। ओके। तो वो इसलिए रखे थे एक दिन मैं बड़ा हो गया इनको मिलियंस ऑफ डॉलर्स का बेचूंगा, बट उसका मैं NFT निकालूंगा, मेरे दांत दूध के। तो दो में कीड़े भी आ गए, यहाँ दो वाले भी। और बाल और नाखून? बाल एक बार कलर कराए थे वो काट के एक सैंपल रख लिया, नाखून एक बार बहुत लंबा किया था स्कूल टाइम में वो काट के रख लिया। सो दीज रैंडम थिंग्स आई हैव, लगता है लोग सोचेंगे मैं कितना अजीब सा हूं। सर अब सोचने को कुछ रह ही नहीं गया। दैट्स द पॉइंट ऑफ द शो, टू शो द पीपल द फेस बिहाइंड दोस कैरेक्टर्स। बट आई थिंक फॉर एवरी स्माइल एंड एवरी लाफ दैट यू हैव गिवन पीपल, इफ देयर वाज अ पेनी दैट वी कुड गिव यू, you definitely would be a millionaire. Woohoo! Gaurav Gera, ladies and gentlemen. Thank you, Ankita. Super fun. And now I have Gaurav Gera in the house. Main ko aise kaise jaan dungi without some fun games. Set change and we'll be right back. Well, I have Gaurav Gera with me today, and if you know Gaurav Gera, you know about his love for food. Barish itne sari kamal ki dishes bana ke khilati hai, lekin ye akele akele kha lete hain, kabhi ghar pe nahi khilate hain, bulate bhi nahi hain. To main socha main apne set pe hi inhe khana khila ke khoob sataun. So, yes, Mr. Gera, मैंने बहुत सारी अतरंगी डिशेस बनाई है। Okay, मैंने नहीं, एक्चुअली हमारी टीम ने बनाई है, एंड हमें इसके अंदर के इंग्रेडिएंट्स गेस करने हैं। इस बार आई एम गोइंग टू बी कम्पीटिंग विद गौरव सर। हम दोनों में से जो सबसे ज्यादा इंग्रेडिएंट्स गेस करेगा हर राउंड में वो जीतता जाएगा। गेस करने के लिए मिलेंगे सिर्फ 60 सेकंड्स, एंड यू हैव टू बी ब्लाइंड फोल्डेड। डिश के नीचे एक लिस्ट है ऑफ द राइट इंग्रेडिएंट्स जो मेरे हाथ में होगी जब आप खेल रहे होंगे और आपके हाथ में होगी जब मैं खेल रही होंगी। सो लेट्स गो फॉर राउंड वन। And your time starts now. Can I pick it up? Yeah, yeah. Okay. Please. It's kind of soft and spongy. Is it dahi vada? No. Pudina powder? Close. Italian version of it. Kya hota hai wo? Oregano? Yes! I know, you said cream, it was right. Oh, time up. He's got 3 out of 4 right. Matlab, jeetne ke liye I need to get all 4 of them right. Oh my God. I'm up against some... Are you ready? Tough competition. Yes, I am. Or what choice do I have? And your time starts now. I
हाय हाय शुगर एग यस आलू पोटैटोस नहीं ब्रेड नहीं वो चुई चुई इट्स अ वेरी फैंसी न्यू थिंग विद एवोकाडोस जी जी ओहो बट व्हाई शुड आई हेल्प यू ट्रिक और ट्रीट Time's up. I lost. So I got two right. I got avocado and eggs right. Sugar, thoda I was close to it, but it was actually jam. Gorosa wins this round. Let's move on to the next round. Hey. We're ready with the item. Sir, a blindfold ho jayenge. He has to guess the number of ingredients. Let's go for it. All right. And your time starts now. Peanuts. Yes. हाय हाय ये हरे हरे रंग का होता है हरे हरे और सफेद रंग का भी होता है कभी कभी आर यू रियली सीरियसली हेल्पिंग आई एम ट्राइंग दादी बना दी थी इसे मेरी रचना आंटी भी इसके बारे में बहुत बातें करती है मूंग दाल सुबह नाश्ते में बनता है चीला अरे नहीं थिंक ऑफ समथिंग दैट इज यूज्ड टू मेक समथिंग पीनट भी गलत था पीनट बटर था बट यू आर क्लोज टेस्ट ऑफ पीनट सो इट हैड उपमा उपमा मतलब हेलो सूजी रवा देयर इज रवा There is cocoa powder, there is tofu and peanut butter. फिर तुम्हारा जो शेफ है नहीं हमारी Gen Z टीम है जिसने ये बनाया है. Well, this is बहुत खराब, बहुत गड़िया dish. Absolutely ridiculous. How many did you guess? One only, peanut. वो भी पता नहीं तुम दो कि नहीं. हाँ चलो, I'm giving it to you. Okay. It's my turn now. Okay, your time starts now. अरे आया क्या ये इसमें? बहुत लाइट होता है ये मैं बहुत पसंद करता हूँ क्या है नहीं फक नहीं है इसमें बहुत इंटरेस्टिंग चीज है कुछ लोग ब्रेकफास्ट में भी खाते हैं सड़ा हुआ संतरा ऑलिव्स यस दैट्स सड़ा हुआ आई डोंट लाइक ऑलिव्स ऑलिव्स ओके कूल इट्स गॉट समथिंग क्रंची हाँ क्रंची ओट्स और पोहा ना ना वाइट चॉकलेट Not at all. You have to help me. शराब के साथ बड़ा अच्छा जाता है. चकना. और भी जा उसमें क्या? अरे बड़ा सड़ा हुआ है. Time up. So you got only one right. Damn it. Which is olives. Yes. बाकी honey, cinnamon और cornflakes और पापड़ रह गया. So second round हम दोनों बराबर हैं. First round you won. Yeah. The third and final deciding round is up, guys. Let's see who wins. And your time starts now. Coconut. Correct. इसे आप शाम को खाते हो? It's Italian. Pasta. Yeah. Oh my God. यार खुद ही हारता है आदमी अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारता है मुझसे सीखो. Horrible. Horrible. चलो. मजा आ गया. बहुत बढ़िया. बहुत. Lived up to our standards, guys. Come on. ये again वो केक में पड़ता है यार. केक के ऊपर पड़ता है. मैं शॉट के पहले खा रही थी अभी. अरे छोटे छोटे कुछ फ्लेक्स टाइप है हाँ क्या है क्या पड़ता है वो जो ऑरिगेनो क्लोज व्हाट इज द अदर थिंग अपार्ट फ्रॉम ऑरिगेनो जो पिज्जा के ऊपर पड़ता है लाल मिर्च यस चिली फ्लेक्स यस वन लास्ट इंग्रेडिएंट टाइम्स अप सो आई गॉट पास्ता यू गॉट 3 आउट ऑफ 4 राइट ए एंड दैट मींस आई नीड टू गेट ऑल 4 राइट टू विन दिस राउंड थैंक यू मैंने ही आपकी मदद की है रिमेंबर भूलना मत जो भी मिलेगा हैम्पर में आधा मेरे घर भिजवा देना बहुत पास रहती हूँ जी जी Your time starts now. Oh God. सफेद दलिया धनिया पत्ती जीरा दो सही हो गए दलिया हो गया धनिया सही है और तो कुछ पता ही नहीं चल रहा बच्चन साहब भी इसको कहते हैं खाओ खाओ अरे बच्चन साहब बहुत चीजों को बोलते हैं खाओ खाओ इसको खाओ आजकल बहुत लोग चिया सीड्स हाँ जी हाँ जी वो वेरी नाइस बट व्हाई एम आई हेल्पिंग यू तो आई गॉट 3 राइट One more. Help, please help. बच्चन साहब वाला बोला तो. Coconut. बच्चन साहब coconut कहाँ बेचते हैं? Okay, time up. आ.
या सेकंड और थर्ड राउंड में तो मैंने ड्रॉ कर लिया, फर्स्ट राउंड में रह गई यार. गौरव गेरा इज द विनर गाइस. और मुझे ये बोलते हुए बहुत खुशी हो रही है बिकॉज आई गेट टू गिव हिम द मेंस एक्सपी हैम्पर. मैं फिर हार गई, मैं फिर हार गई. ले आओ यार हैम्पर, ले आओ. फूड इज रियली हैवी. गौरव सर जल्दी से पकड़ लो. नीचे से इसी के लिए तो मैं आया था. आई नो. गौरव गेरा इन द हाउस गाइस. Thank you, Ankita. Super fun. बहुत मजा आया. मुझे भी बहुत मजा आया. मेरी ना दिल की तमन्ना पूरी हो गई. Just to have you on the show. It's like if 10 years from now I can do half the work that you've done. मैं रिटायर हो जाऊंगी उसके बाद. अच्छा चढ़ा देती हो लोगों को. Bye. Bye.